From this bridge you cannot use anything. Back. If one truck is also loaded from here to here, I will stop the work. Sir. Okay. ಇಲ್ಲ ಸರ್ देखेंगे काम करा के दिखाओ. सर मैं तो सिर्फ बता रहा हूँ. नहीं आपने का आपका रिकॉर्ड है. आपने जो लैंग्वेज यूज किया है ना. सर मैं ये बोल रहा हूँ सर्कल ऑफ इम्प्रेस नहीं फाउंडेशन का बोल रहा हूँ सर मैं तो. नहीं तुमने क्या बोला मेरे को मालूम है. सबको मालूम है. सर ये फाउंडेशन का सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस मींस फाउंडेशन का अरे जो मैं मैं तो बोल रहा हूँ ना सर. मैं तो और क्या बोला सर. अभी तुम चुप बैठो मैं देखता हूँ मेरा काम कैसा करता हूँ. मेरे को बोलते हैं आप ये बनाया करके हम लोग जिंदा है. ये तो मर जाते थे. सर कहाँ से जाते थे बताओ ना सर. कहाँ से. ये पहले ब्रिज नहीं था यार. हम लोग उधर से जाते थे पार से जाते थे. आपको फेरी है इधर सदाशिवगढ़ का स्टोरी मालूम नहीं है तो क्या हम लोग उधर का उधर रहते थे. स्विमिंग करके आते थे. फिर क्या नहीं मतलब सर आपने हेल्प किया ब्रिज बना करके सर. मैं तो अरे आपको अच्छा धन्यवाद है. दे रहा हूँ सर बार बार. हाँ? Usha, you are from that Podar? Where Podar are you? ಕರಿ ಅವನಿಗೆ Podar ನಿಗೆ. ಅಲ್ಲ ಹೆಂಗೆ ಮಾಡಿದ್ರು ಸರ್ ಅಲ್ಲ ನಾನೊಬ್ಬನೇ ಅಲ್ಲಪ್ಪ. ಸರ್ ಅವರು ಮಾಡಿದ್ರು ಮಂತ್ರಿಗಳಿದ್ದಾರೆ. ಇಲ್ಲ ಸರ್ ಅವರು ಏನಾದ್ರು ಪ್ರೋಟೋಕಾಲ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಅಯ್ಯೋ ಅಣ್ಣ ಇದೇನಿದು ಫೌಂಡೇಶನ್ ಪ್ರೋಟೋಕಾಲ್ ಪ್ರಕಾರ ಇದನ್ನ ತೆಗೆ ಇಲ್ಲಪ್ಪ. ನಾನು ಕೈ ಮುಗಿದ್ದೇನೆ ಅಷ್ಟೇ. ಆಯ್ತು. ನಾವು ಅದಕ್ಕೆ ನಮ್ಮನ್ನು ಕರೆದ್ರೆ ನಾ ಬರ್ತೀನಿ.